अरे भाई, तू ये पशुओं का काम क्या कर रहा है? तेरी तो पढ़ाई लिखाई की उम्र है। तेरे पापा कहाँ गए? पापा तो गायों भैंसों के लिए दवाई और बाटा लेने गए। अरे, ये पशुओं की दवाई और बाटा तो तू घर बैठे मंगा सकता है। ये देख, ये है टाइटैनिक किसान ऐप। इसके ऊपर से तू पशुओं से संबंधित सभी तरह की सामग्री, दवाई, मिनरल मिक्सर, पशु आहार घर बैठे मंगा सकता है। और इसके ऊपर समय समय पर विशेष छूट और ऑफर चलते रहते हैं, जिस कारण तेरे को पशुओं से संबंधित सभी तरह की सामग्री वाजिब दाम पर घर बैठे मिल जाएगी। तो अब पिताजी आए तब उनको बोलना कि मेरी पढ़ाई खराब मत करो और आप टाइटैनिक किसान ऐप से पशुओं से संबंधित सभी तरह की सामग्री घर बैठे मंगा लो, जिस कारण तेरे पिताजी के समय की भी बचत होगी और पैसों की भी बचत होगी। तेरी पढ़ाई पूरी हो जाएगी तब बड़ा डेयरी फार्म खोलेंगे।